बुलडोजर चलेगा किंतु गोरखपुर में बुलडोजर चलेगा तो चलवाएगा कौन? किसकी हिम्मत है जो गोरखपुर में, बाबा के गोरखपुर में बुलडोजर चलवाएगा? अखिलेश यादव ने कहा मैं चलवाऊंगा, और उन्होंने तिथि भी मुकर्रर कर दी है। कहा है 2027 में बुलडोजर चलेगा, बुलडोजर वही होंगे, तेल भी वही होगा, चालक भी वही होंगे, लेकिन उनका रुख होगा गोरखपुर की तरफ, क्योंकि 2027 में मैं आऊँगा। इन्होंने नफरत फैलाया है, इन्होंने विकास अवरुद्ध किया है, महंगाई बढ़ी है, सद्भावना की ऐसी की तैसी किया है। पता नहीं अखिलेश यादव की यह मुराद पूरी होगी कि नहीं होगी। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट की जो टिप्पणी आई है उस पर वह खुश है, प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कह रहे हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर को विधि विरुद्ध तरीके से चलने से मना किया है तो आप कैसे चलाएंगे। ब्रजभूषण दुबे का नमस्कार।